फ्रेंड्स, वेलकम है आपका लिटिल यंस चैनल पर। अयांश के लिए अमेज़न से मैंने हगीज के डायपर मंगवाई है। चलिए आइए देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, लार्ज साइज के डायपर है। ये 9 kg से 14 kg तक के बच्चे यूज कर सकते हैं इसे। पैंट्स हैं इसमें। ये मुझे दोनों कॉम्बो पैक ओनली ₹699 का मिला है। अमेज़न से मैंने परचेज किया है। काफी अच्छे प्राइस में मुझे ये मिल गया। देख सकते हैं फ्रेंड्स। ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए लिटिल यंस चैनल पर बने रहिए। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर एंड कमेंट जरूर